Hello guys, good morning. Welcome to my new vlog. My name is Sunil. I am from Uttarakhand, Tehri. I am a second hand cat. Please support and subscribe my channel. तो guys, आज मैं कई दिनों बाद vlog बना पा रहा हूँ। तो guys आप देख रहे होंगे पीछे कोहरा लगा हुआ है। तो guys कल से बारिश हो रही है इसीलिए फिर से ठंड शुरू हो रही है। अभी मैं सुबह को छत में आया तो देखा यहाँ पे छत में काफी ठंडी भी हो रही थी, अभी धूप भी नहीं आई। तो सुबह को मैं एक बच्चे को मिलाया अपने साथ, छत के बगल में देखा मैंने आज रात फिर से सुअर आया और उसने जो बची हुई पेड़ के आलू के वो भी सारे उखाड़ दिए और जो प्याज के पौध थी उनको भी उखाड़ने की कोशिश की है, लेकिन शायद उसे प्याज पसंद नहीं है इसलिए उसने ज़्यादा नहीं उखाड़े हूँ। तो गाइस देखिए कैसे उखाड़े उसने, ये देखिए गाइस, ये 3 लहसुन, प्याज की पौध शायद यहाँ छत पे यहाँ से आए हो रास्ते से, इसके बगल से ही उसने पहले उखाड़ने की कोशिश की, फिर इस तरफ से ये बगल में गया और उसने फिर यहाँ पे नहीं थोड़ा सा यहाँ पे भी उजड़ने की कोशिश की है। इसी तरह से धीरे धीरे उसने पूरे आगे जाके पूरे यहाँ पे तो इसने कुछ ज़्यादा ही उजड़ने की कोशिश की है, लेकिन पेड़ों को नहीं उखाड़ा इससे ज़्यादा। इस तरह इसने सारे आगे जाके पूरा उतरने की कोशिश की है प्याज को, इसने पूरे यहाँ पे सारे उतरने की कोशिश की, लेकिन शायद इसे प्याज पसंद नहीं है इसलिए ज़्यादा नहीं उखाड़ा इनको। ये प्याज को तो उसने थोड़ा थोड़ा उधेड़ा ही है, लेकिन जो बगल में प्याज के बगल में ये उसने उस दिन के आलू उखाड़ रखे थे, उधर रखे थे, उसके बगल में जो उसने आलू उधेड़ा था या तो उसने 2-4 पेड़ छोड़ रखे थे जो उस दिन के, उसने आज सारे उखाड़ दिए। देखिए गाइस जो बचे हुए थे 3-4 पेड़ आज रात को उसने सारे उखाड़ दिए हैं। देखिए गाइस सुअर इतने ज़्यादा ही आतंक मचा लिया है यहाँ पे, अभी इतने तो आलू थे। ये देखिए गाइस आलू तो अच्छे होने थे यहाँ पे, लेकिन इसने सारे उधेड़ दिए, उसने पिछली बार उधेड़ी थे। आज रात को जो बचे हुए थे 3-4 पेड़ वो सारे उखाड़ दिए। क्या करेगा इस, क्या करे इस सुअर का। एक कुत्ते का बच्चा अभी लाया था मैं अपने साथ, वो भी अभी सो रहा है यहाँ पे। आगे देखिए इस प्रकार इसने जो बचे हुए आलू थे वो भी सारे उखाड़ दिए। इस प्रकार इसने पूरा आलू का जो बचा हुआ लगाए हुए आलू थे वो सारे बर्बाद कर दिए, सारे का सारा नुकसान कर दिया इस सुअर ने। थोड़ा सा प्याज बचे थे उनको भी इसने चीर के थोड़ा सा उधेड़ दिया है। अभी चलते हैं घर वापस छत में। छत दिखा गए हैं अभी भी। अरे देखिए आज सामने बिल्कुल धूप नहीं है, कोहरा लग रखा है सामने जंगल में, सामने के पहाड़ों में भी आज कोहरा ही लग रखा है, धूप बिल्कुल नहीं है। ऐसा लग रहा है अभी बारिश फिर दोबारा आ जाएगी, क्योंकि आजकल धूप काफ़ी हो रही थी और कल से अचानक बारिश हुई तो ठंड बढ़ गई है। सामने के पहाड़ों में कोहरा ही कोहरा है।
और यहाँ पे ये भाभी यहाँ पे रोटी बना रही है बाहर में। सभी ठंड के मारे आग सेक रहे हैं वहाँ पे। अब वो रोटी खा रहे हैं क्योंकि वो स्कूल जाने वाला है, इसलिए वो रोटी खा रहे हैं बाहर में। अच्छा, सब आग सेक रहे हैं और भाभी रोटी बना रही है। तो गाइस अभी मैं भी यहाँ पे छत से नीचे आ गई, आग सेकने लग गए हूँ यहाँ बाहर में। ये हमने गेटे पे जला रखी है आग। एक घंटा पे पानी बचाने के लिए रखा है, नहाने धोने के लिए। और इस पे पानी गर्म हो रहा है, ऊपर पानी गर्म हो रहा है, नीचे आग जल रही है, आग सेक रहे हैं। पापा भी आग सेक रहे हैं यहाँ पे, और ये अच्छू भी आग सेक रही है यहाँ पे। इसकी कल से छुट्टी बढ़ गई है, कल ही घूमने गई थी। वैसे देखिए सामने अभी भी कोहरा लग रखा है। वैसे तो मौसम साफ लग रहा है, सुबह साफ था, अभी ये कोहरा लग रखा है। और सामने आ रखे हैं बकरियाँ, चरवा होते हैं। नीचे की साइड से ऊपर की साइड जा रही हैं पहाड़ों की तरफ। ऐसे धीरे धीरे ऊपर तक जाएंगी गर्मियों में। गाइस यहाँ पे माँ सुबह सुबह बचकड़े बना रही है, जो बांस के पत्ते भैंस ने कुछ खा के छोड़ रखे थे, उनको पत्तों को ठूंस रही है, ठुसा रही है, क्योंकि उन पत्ते को झाड़ रही है। तो ये लकड़ियाँ मान के वहाँ पे रख देंगी, तो कुछ दिनों बाद सूख के जलाने के काम आएंगे। और ये पत्ते भैंस को खाने या उनके नीचे बिछाने के काम आते हैं। और ये हमारा भैंस और उसका बच्चा और बकरियाँ, ये बाकी मोर साफ कर रही है गोबर। और ये अभी उनके फूल आने वाले हैं, फूलम के पेड़ों पे। ये जो लौकी के लगी थी उस समय निकाली नहीं, तो ये सूख रही है, लटकी हुई कटी हुई लौकी सूख रही है अभी। चिड़िया भी चूं चूं कर रही हैं, क्योंकि कल ठंड की वजह से वो बैठी नहीं, तो आज वो खाने की तलाश में निकली, जैसे बारिश रुकी हुई है, इसलिए कल से भूखे होंगे, तो इसलिए आज ज़्यादा ही चूं चूं कर रही हैं। पापा धोने लग गए हैं, दुकान में जाने वाले हैं, जाने के लिए ये धोने लग गए हैं। इसके बाद पापा नाश्ता करेंगे, फिर दुकान में जाएंगे। तो यही तो मेरा अफसोस वाली बात है, जो पापा को अभी भी दुकान में जाना पड़ता है। फिर भाभी गोबर ले गई है भैंस का मुँह। सामने देखिए सुबह सुबह मुर्गे के पास रहेंगे, सारे सामने कोहरा ही कोहरा लगा है। अभी पेड़ पौधे सूखे हुए हैं, लेकिन अभी फिर फूल वगैरह पत्ते आएंगे धीरे धीरे। तो भाई साहब अभी अच्छी की ड्यूटी लगी है बर्तन धोने की। आज इसकी छुट्टी है, इसलिए आज ये बर्तन में धो रही है, नहीं तो अब इसने स्कूल चले जाना था। तो भाई अभी सुबह का नाश्ता हो रहा है, और आज नाश्ते में ये पालक का साग, पापड़ी, ये दही, ये रोटी, ये बहुत मोटी हुई मिर्च। तो भाई आज है सरसों का साग और रोटी और दही। तो भाई अभी करते हैं नाश्ता। तो गाइस अभी मैं आया हूँ अपनी ये सबसे ऊपर वाली छत में, और गाइस यहाँ से चारों तरफ का व्यू काफ़ी अच्छा दिखता है। ये अच्छू भी आए यहाँ पे छत में। देखिए गाइस ये हमारे सामने में जंगल, अभी धूप निकल रही है, कोहरा हट चुका है। ये सामने के पहाड़ हमारे कितने
अच्छे दिख रहे हैं। ये भी सामने थोड़ा थोड़ा कोहरा है, सामने झील भी दिख रही है। झील को भी मैं थोड़ा जूम करके दिखाऊंगा। तो गाइस ये देखिए सामने से हमारे यहाँ से झील भी दिख रही है, काफी नीली नीली सी झील भी दिख रही है वहाँ सामने। और ये सामने मकान है चाचा लोगों के, उनके सामने देखिए बर्फ, हिमालय पर्वत में कितनी बर्फ पड़ी हुई है। अभी थोड़ा साफ नहीं दिख रहा है, थोड़ा कोहरा है वहाँ पे। उसके सामने पहाड़ है, उन पे भी थोड़ा बर्फ पड़ी हुई है। जैसे ये कोहरा साफ होगा, हिमालय से साफ बर्फ दिखाई देगी। तो वैसे देखिए हिमालय पर्वत में कितनी बर्फ पड़ी हुई है। वैसे तो बर्फ पड़ी है लेकिन कल की बारिश और बर्फबारी की वजह से वहाँ बहुत ज़्यादा ही बर्फबारी हुई है, इसीलिए झील में भी इतना सारा पानी दिख रहा है, नीला नीला सा। ये सामने वाली पहाड़ में भी बर्फ पड़ी हुई थी, अब थोड़ा थोड़ा रह रखी है। ये सामने चाचा लोगों के मकान के सामने से दिख रहा है हिमालय पर्वत। धीरे धीरे कोहरा साफ हो गया है और अभी आसमान साफ हो गया, नीला सा हो रहा है, धूप निकल चुकी है। तो गाइस ये थी हमारी आज की वीडियो जो मैंने बड़े दिनों बाद बनाई, तबीयत ठीक न रहने के कारण। तो गाइस मेरे आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो गाइस वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। और गाइस प्लीज़ वीडियो को थोड़ा मोबाइल की आवाज़ बढ़ा के देखना, मेरी थोड़ा आवाज़ की प्रॉब्लम है, इसलिए आवाज़ थोड़ी तेज और साफ नहीं आती। तो इसलिए वीडियो की थोड़ा आवाज़ बढ़ा के देखना। तो गाइस प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना और पूरा देखना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। तब तक के लिए बाय गाइस, मिलते हैं अगले ब्लॉग में। ऐसी तबीयत रहेगी।